सो हेलो गाइस, वेलकम टू आवर चैनल। और आप देख रहे हैं DGPS। सो बहुत दिनों के बाद मुलाकात हो रहा है क्योंकि थोड़ा सा टाइम का इशू था, इसलिए ब्लॉग नहीं कर पाए। पर अभी रेगुलर ब्लॉग होगा। तो आज हम लोग जा रहे हैं एक जगह पे। अपना कंप्यूटर जो है वो ख़राब हो चुका है, कुछ दिनों से यूज़ नहीं हुआ था। तो मैं जब उसे स्टार्ट करने गया तो स्टार्ट भी नहीं हुआ। पर जब मैंने फिर से कोशिश की, स्विच ऑफ करके ऑन करा किया तो उसका उसमें एक फायरिंग हुआ और एसएमपीएस जो है वो जल चुका है। क्या तो देखते हैं क्या किया जा सकता है। तो चलिए गाइस, चलते हैं और वहाँ पर जाके आपसे मुलाकात होगा। गाइस, हम लोग आ चुके हैं अपने डेस्टिनेशन पे। यह है इन्फिनिक्स कंप्यूटर। तो यहाँ पर हम अपना कंप्यूटर रिपेयर करेंगे। सो गाइस, यहाँ पर मैं आ चुका हूँ और ये देख सकते हैं चुन्नू बैठा हुआ है। और हमारा जो सीपीयू है वो चेकिंग के लिए गया है। तो भैया चेकिंग कर रहे हैं कि क्या प्रॉब्लम है। फिर हमें बुलाएंगे और हम लोग जाएंगे और देखेंगे कि क्या प्रॉब्लम है। और हमें यहाँ पर लैपटॉप दिखाया जा रहा है। तो हम लोग लैपटॉप थोड़ा देर देख लेते हैं, फिर जाएंगे और अपना सीपीयू का जो काम है वो भी कर लेंगे। यहाँ पर चुन्नू बैठा हुआ है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर भर भर के लैपटॉप्स और कंप्यूटर पीसी सब मतलब भरा पड़ा है। सब कुछ आपको यहाँ पर बहुत कम रेट में मिल जाएगा। मैं थोड़ा सा फुटेज आपको दिखा दे रहा हूँ। मेरा तो ब्लॉग नहीं हुआ क्योंकि टाइम बहुत ज़्यादा हो चुका था। तो चुन्नू का ब्लॉग का थोड़ा सा फुटेज मैं दिखा रहा हूँ। देखिए, मैं एकदम आपके व्यूअर्स को क्लियर बता देना चाहता हूँ। 10 दिन की रिप्लेसमेंट होती है और 1 ईयर की सर्विस होती है, बिल्कुल फ्री है। हम लोग लैपटॉप पूरा प्रॉपर चेक करते हैं तभी हम लोग भेजते हैं। अगर प्रॉब्लम आ रहा है 10 दिन का रिप्लेसमेंट करा लीजिए और 1 साल की सर्विस फ्री है। আর ডেস্কটপ কিছু আছে নাকি? डेस्कटॉप अपने पास बल्क में भरा पड़ा हुआ है। आप जाके देख सकते हैं। लैपटॉप भी इधर से दिखाते हुए आइए, एकदम पूरा भरा पड़ा हुआ है। लैपटॉप ही लैपटॉप, पैकेट पैकेट में। इस समय अपने पास 500 पीस के लगभग में लैपटॉप है और ये अपने पास जितना चाहिए उतना मिल जाना है। हम लोगों की तरफ से एक कूपन सिस्टम चल रहा है, जो आप लोग आए और वो ज्वाइन करें और वो बिल्कुल फ्री है। कुछ नहीं, आपको आना है, अपना नाम, नंबर, एड्रेस लिखना है। हम लोगों के पास एक बॉक्स पड़ी हुई है, उसमें डालते हैं। और ये दिवाली के बाद लॉटरी ओपन होने वाला है, तो आप लोग फटाफट आकर के इसको ज्वाइन करें। i3, i5, i7 राइजन का प्रोसेसर, सब चीज अपने पास अवेलेबल है बहुत ही कम रेट पे। तो आप लोग आ सकते हैं। तो गाइस, आपने तो सारा वीडियो ब्लॉग का देख लिया। तो अभी हम लोग अपना सीपीयू रिपेयर कर रहे हैं। कर लिया है। तो वो जो एसएमपीएस है वो ख़राब है, तो एसएमपीएस चेंज करेंगे। तो भैया चेंज कर रहे हैं। तो आपको दिखाता हूँ कि मेरा एसएमपीएस चेंज हो रहा है। तो आप देख लीजिए कि कैसे चेंज होता है एसएमपीएस। और जो मेरा सिस्टम है वो भी ऑन करके दिखाएंगे टोटली ओके है कि या फिर और भी कुछ खराबी है। तो गाइस, आप देखिए कि क्या क्या खराबी है और एसएमपीएस के अलावा कुछ और लगता है या फिर नहीं। तो गाइस, ये है हमारा न्यू एसएमपीएस। ये भी फ्रंटेक का है, पुराना वाला ही मेरा फ्रंटेक का था। तो भैया लगा रहे हैं न्यू वाला एसएमपीएस। ये देखिए इंस्टॉल कर रहे हैं। सिर्फ चारों नट होता है पीछे, वो चारों नट भैया लगा देंगे और जो केबल्स है वो लगा देंगे। तो मेरा एसएमपीएस फिट हो जाएगा और कुछ ख़राबी नहीं आया है, सिर्फ एसएमपीएस ही ख़राब हो चुका है। तो एसएमपीएस चेंज करने से ही पूरा सिस्टम ऑन हो जाएगा, ऐसा ही कह रहे हैं भैया। तो ऑन करके भी भैया दिखाएंगे। एसएमपीएस पहले फिटिंग कर लेते हैं। तो सारा प्लग फिट कर रहे हैं भैया, पावर केबल, माउस, कीबोर्ड, सब कुछ। फिर भैया ऑन कर रहे हैं। पावर स्विच ऑन करने से ही मेरा कंप्यूटर स्टार्ट हो चुका है, आप देख सकते हैं। तो ये देख सकते हैं डेस्कटॉप में पासवर्ड लिखा हुआ है। पासवर्ड देने के बाद मेरा पीसी जो है पूरी तरह से रेडी हो चुका है, आप देख ही सकते हैं। और भैया कुछ सेटिंग चेक कर रहे हैं और चेक करने के बाद जो बैक कवर है वो लगा देंगे। तो भैया बैक कवर फिट कर रहे हैं। तो फिट करने के बाद
हो जाएगा मेरा CPU पूरी तरह से रेडी। भैया ने पूरा सिस्टम तो रेडी कर दिया है, अब हम लोग पे करेंगे और जाएंगे अपने घर और घर पे जाके आपसे। तो गाइस भैया ने सिर्फ SMP का प्राइस लिया है सिर्फ 600 रुपये और कुछ एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं लिया है, जो चेकिंग का और जो इंस्टॉलेशन का कुछ भी चार्ज नहीं हुआ है। मैं यहाँ का सर्विस से बहुत ज़्यादा सेटिस्फाई हूँ। हमारा PC तो रेडी हो चुका है। तो गाइस आज का ब्लॉग यहीं पर ख़त्म करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। तो आज के लिए बाय बाय टाटा। तो मिलेंगे नेक्स्ट ब्लॉग में और एक इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।